हेलो फ्रेंड, गुड इवनिंग। दोपहर के 12 बज रहे हैं और देखो हमारी मम्मी जी साग काट रही हैं। जंगल से लाई थी बहुत मेहनत से काट के, और ये देखो अब घर आके भी काट रही हैं दराज से। और ये देखिए इसमें पालक भी है और बंगा भी है और मेथी भी है, सब कुछ है। और देखो मम्मी जी कुछ कहना चाहती हैं आपसे। मम्मी जी कहो। कहना चाहती हूँ पानदान मारे मुझ को करवावे। हाँ जो कहना चाहती हूँ वही पे कटवावेगी, वही पे बनवावेगी, सूतेगी थारी भर के बेधोर बैठ के। मुझे तो मैंने बनाया था एक दिन साग, मैंने साग भी काटा था, मम्मी जी नहीं थी घर पे। चक्कू से भैंसन को सो तो भैंसन को नार काट रहे हो, काटा था ऐसा। मुझे तो पर बहुत स्वाद लगा था। मम्मी जी को नहीं लगा। वो स्वाद लगाओ, खाते खाते हटो ना सगरो घर करके मगिरो था। मेहनत बेकार गई थी, करके में फेंका था साग, ऐसा बना था। अब क्या करें, पहली पहली बार बनाती है तो ऐसा ही बनता है। पहली पहली बार तो बालक भी करे हैं। वो तो ना बने टेढ़ो कुबड़ो। बच्चे तो भगवान की देन है, जैसे भगवान ने बना दिए ऐसे बन गए। साग तो खेत की दे है ना। और देखिए फ्रेंड, आज हमारी मम्मी जी बहुत स्वादिष्ट साग बनाने वाली हैं। बनाऊंगी, गोबर खा लियो, काट के दे दूं। बना लिए जैसे बनावे। आपको हम सारी रेसिपी दिखाएंगे लास्ट तक, कैसे बनता है सही तरीके से साग, सीखना मत भूलना। और बताइए मम्मी जी, कहाँ से आ रही हो घूम के आज? अब मेरी जीभ खराब होने वाली है, ले पड़े को बता रही हूँ। ऐसे तो बुड्ढे नहीं बते, पूछ ली का कोई फंक्शन हो का प्लान हो तो वही वापस आए फंक्शन हो ना रही है। ऐसी मैं तो मरवाए के अपनी माचो दबाए के। अरे फिर भी टेंशन तो रहती है, बड़ी बूढ़ी है मम्मी जी, कहीं रास्ते पे गिर गई तो उठाई भी नहीं जाएगी किसी से। बड़ी बूढ़ी तो मेरे मुंह के दांत तो खड़ गए, सिर के बाहर सफेद पड़ गए। टेंशन तो होती है घर वालों को, पापा जी को बहुत टेंशन हो रही थी, कभी जाती नहीं है ना बाहर। सब मनते लो चाहती हो सब कब मरा बाल बढ़ जाए। टेंशन होती कही है। वैसे नो कहती हुए ये जो कुछ है बीच को बुट्टा, पापा जी तो बहुत अच्छे हैं, पैसा दब में दे दे न दे दे। पापा जी को तो मारा कि दही भर के, अरे कल रोटी दही तो लोली इतनी धर के, वो तो डोबरा पूछे मम्मी तू भी कह रही कभी सब्जी में घी भी। पापा जी की गुलामी करे है यूं भी। वो तेरा पूछे सच में कि तू भी कह रही का कहीं भी कभी दार में आम में कह करे दार में घेर देकर कभी मेरी में भूल जाती है। पापा जी को नहीं भूलती है, पर पापा जी कभी अपने हाथ से लेके नहीं खाते ना, नहीं उन्हें तो देना ही पड़ता है जब खा पापा लेते जी 35,000 महीने के लेते हैं ना, इसलिए। मम्मी जी 35 रुपया भी नहीं लेती। ये अच्छा। देखिए फ्रेंड, मम्मी जी ने चूल्हे में आग जला दी है और पतीली भी रख दी है, और ये साग धुलाई कर रही हैं अब। और ये देखिए पानी इतना रखा है, 1-1.5 लीटर। मम्मी जी कितना रखा है पानी? 1-1.5 लीटर, 2 लीटर, 2 लीटर के करीब हमें पानी रख लेना है चूल्हे पे। और ऐसे बहुत अच्छे से साफ करना है साग को, ताकि मिट्टी वगैरह ना रहे, तो किसके साग हो जाता है साग, वो खाने में भी टेस्टी नहीं लगता है। और ये देखिए हमारा बटुक को बहुत पसंद है साग। बटुक आपको साग पसंद है? बताओ कितना पसंद है आपको साग? यम्मी। बटुक को यम्मी पसंद है साग। क्या इंजेक्शन मिल गया? ओ ये इंजेक्शन कहाँ से लाए हो आप? क्यों दिया है? और ये देखिए अब हम पानी लेने जा रहे हैं नल पे से साग और अच्छे से साफ करने के लिए। बटुक हमसे पहले पहुंच गया है नल पे। और बटुक ये क्या कर रहे हो आप? साइड हो, साइड।
लक्षित बोलो, फिर से बोलो। इधर देखो ना, वीडियो को लाइक करो। लक्षित ओ ये देखिए हमारे लक्षित गिर चुके हैं। लक्षित अपनी अम्मू की पिटाई कर रहे हैं और देखो लक्षित की कमर में चोट। लक्षित क्या कर रहे हो आप? क्या कर रहे हो लक्षित? लक्षित देखो अपनी अम्मा के इंजेक्शन लगा रहा है। आप लक्षित की अम्मा के बहुत ज्यादा दुखी आ रही है, उसे भगाने के लिए इंजेक्शन लगा रहा है। भैंस की तरह लक्षित को बड़े होकर डॉक्टर बनना है ना, तो अभी से ट्रेनिंग कर रहा है ये तो। देखिए फ्रेंड, अब मम्मी जी साग में आलन लगा रही हैं। अभी साग घोटा नहीं है हमारा, पहले आलन लगाएंगी। जब घोटेंगी थोड़ा सा, वैसे पहले घोट लिया है और अच्छे से जब भी घोटेंगी। ये मम्मी जी ने हींग डाल दिया, सारे नमक मिर्च मसाले पहले डाल लेनी चाहिए मक्के के आटे में। और ये देखिए मम्मी जी ने कर दिया है पानी मिक्स। अब अच्छे से हाथ घुमा रही है मम्मी जी आलन में। मम्मी जी कुछ बोल नहीं पा रही हैं, बोलो। तू बोल। और ये देखिए बहुत देर तक ऐसे अच्छे से बना लेना है। ये पेस्ट सा थोड़ा पतला रहना है, पर ये एक बार में ही लगा देती हैं हमारी मम्मी जी। बहुत आसान तरीका है ये साग बनाने का, सीख लेना अच्छे से। और ये देखिए हमारा साग ये घोटे से घोट रही हैं मम्मी जी साग को। जो घोटे से आता है स्वाद वो किसी से नहीं आता। हम वैसे ग्राइंडर से बनाते थे हर बार, क्योंकि मम्मी जी के हाथों में इतनी ताकत नहीं रह पाती शाम तक। सुबह सुबह तक जाते हैं सारे हाथ। और ये देखिए अच्छे से घोट रही हैं मम्मी जी साग को। बहुत देर तक ऐसे घोटती रहती हैं। जब ये अच्छे से घुट जाएगा फिर खा के देखेंगे कैसा बना है साग। इसमें हमने लहसुन वगैरह ऐसी कुछ भी चीज़ नहीं डाली है, क्योंकि ये ऐसे ही टेस्टी बनता है। बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं रहती कि इसमें हम तड़का वगैरह लगाएं कुछ भी। ये थोड़ा सा पानी और डालेंगी शायद, क्योंकि थोड़ा गाढ़ा है साग। थोड़ा पतला करने के लिए आप पानी डाल सकते हो बाद में गर्म। ये हमारा गर्म पानी था, ये हमने पहले ही गर्म कर लिया था चूल्हे पे, इसी साग के ऊपर रख के भिगोना। आपको भी ऐसे ही कर लेना है। अगर साग आपका टाइट हो तो पतला करने के लिए पहले ही भिगोनों को रख देना इसके ऊपर पानी भर के। फिर गर्म हो जाएगा तो खा लेना। फिर खा लेना बना हुआ। और ये देखिए दोनों हाथों से चलाना है, एक हाथ थक जाए तो फिर दूसरे का यूज करना है। ऐसे ही करते हैं, तो एक थक जाए तो फिर दूसरा थक जाए तो फिर पहले वाला ले लेना है, ताकि जब तक वो आराम कर लेता है हाथ। अब देखा आपने, दूसरा हाथ मम्मी जी यूज कर लिया है, पहला वाला थक गया है। क्योंकि आज तो साग में कुछ ज़्यादा ही मज़ा आने वाला है। और फिर चमचा से बीच बीच में चेक करते रहना है कि हाँ कैसा घोटा है। ये बहुत बारीकी से घोटना है। और ये देखिए अगर आपकी आग बुझने वाली हो तो बीच बीच में ऐसे जलाती भी रहनी है, वो देखते रहना है चूल्हे में आग जल रही है नहीं जल रही। चारों तरफ फोकस करना पड़ता है साग। चूल फूल मार ले। ठीक है तो फ्रेंड, अब जब खाएंगे जब और दिखाएंगे कैसा बना है बनने के बाद। ओके, तो देखिए हमारे बटुक को, और हमारे बटुक खाट पे खेल रहे हैं। रात में इन्होंने साग से खाना खा लिया है। लक्षित कैसा बना था साग? बहुत ही यम्मी बना था ना। और हमारे बटुक को बहुत ही ज़्यादा पसंद है साग, बटुक का फेवरेट है, इसलिए बटुक की दादी ज़्यादातर साग बनाती हैं। और ये देखिए हमारे बटुक कैसे कूद रहे हैं खाट पे, पर ये थोड़ी बहुत देर में गिरने वाले हैं और इनका मुंह फूटने वाला है। हा हा हा। और देखिए फ्रेंड, अब हमारी मम्मी जी अपने हाथ का बनाया हुआ साग खा रही हैं। कैसा बनाया मम्मी जी? खूब स्वाद मस्त बनो। देखो खूब मस्त साग बना है। मैंने तो अभी खाया नहीं है, पर मुझे पता नहीं है कैसा बना है, पर अच्छा ही बनाती हैं।
और ये देखिए चूल्हे की रोटी बनी है आज हमारे घर में। ये थी चूल्हे की कुछ रोटी, मम्मी जी ने बनाई थी, कुछ मैंने बनाई थी। मम्मी जी मैंने रोटी कैसी बनाई थी? खूब मधु। मैंने रोटी इतनी अच्छी बनाई थी कि मम्मी जी को फिर मम्मी जी को ही बैठना पड़ा चूल्हे पे रोटी बनाने के लिए। ठीक है फ्रेंड, देख लिया आपने साग बनाने का तरीका। आप भी अपने घर पे ऐसे एक बार ट्राई ज़रूर करना, बहुत अच्छा बनता है ऐसे साग। ओके बाय, गुड नाइट।